तो चलिए दस गुरु साहबान आए जिन्ह अकाल पुर की मंदिर जो का प्रकाश आया और

और परमेश्वर जी के पास है जड़ी कोई ये रहमती है आत्मा पे और सिर्फ ये रहमती आत्मा की परमात्मा का हम अपनी दे नहीं दे रहे और अकालपुर में स्वयं जो कोई सारी निर्गुण सर्गुण वाली खेल समाप्त होगी तो परमात्मा अपनी अदम्य ताकत को प्रकट हो

ਅਸੰਗਤ ਜੀ ਬੋਲਣਾ ਅਸੀਂ ਪੰਜ ਤੱਕ ਦੇ ਕੰਪੂਤ ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਇਹ ਪੰਜ ਤੱਤਾਂ ਨਾਲ ਬਣ ਕੇ ਰਲਦੇ ਬੈਨਾ ਹਾਂ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜ ਤੱਤ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦੇਖਾ ਇਹ ਉਹ ਪੰਜ ਤੱਤਾਂ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਆ और असली है उस सब कुछ जैसे मैंने सब कुछ दिख रहा है इंग्लिश में जैसे मैंने फिजिकल वो तो सब कुछ दिख रहा है पर इस दिखन वाले शरीर को चलाने वास्ते वो परमात्मा सारे देश एक निर्गुण सारे देश निर्गुण पाव के लिए आत्मा मुक्ता देना है और वो आत्मा सामुदिक्ति नहीं ऐसे नारी वो मेरा परमात्मा है वो भी कभी किसी में नहीं आत्मा कभी जन्म नहीं लेती परमात्मा कभी जन्म नहीं लेते और आत्मा एक है वो तो परमात्मा का पर मेरे एक है सानू है हृदय तेरा

ਲਿਖ ਨਹੀਂ ਪੜਾਂਗੇ ਸਿਰਫ ਦੇਰਵੇ ਜਰੂਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਆਗਮਨ ਬਾਰੇ ਕਸ਼ੀਰ ਗੁਰੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਰਣ ਸ਼ਾਸਤਰ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਰਚ 1722 ਅੰਗ ਆਵਨ 78 ਜਨ ਸਤਨ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਕ ਸੀ ਮਦ ਦਾ ਚੇਲਾ ਸੱਚ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨਾਨਕ ਆਕੇ

ब्रह्मा नाम नाम में ब्रह्मा ने सोलो में ये कहना बताया है अंग 1100 पताली लिखा गया है पैरों मानना बीच अखिल पिता मारे प्रकट नाच पिता पूर्व राज निशान कह ना जो पिता पत्नी में पिता पूर्व ये कह रहे हैं जी

तो परमात्मा अकालपुर पुरुष निर्गुण निरंकार जो शब्द धार बन के गोविंद शब्द नाल अकालपुर ने रल के पेड़ की बचाइए और उस अकाल की शरणी आइए ताकि जो रस इस सोहन मिशन वाले मान रहे हैं उसी भी से

और का काम मिशन मिशन नाम गोविंद दूसरे वाण ना कोई वढ़ाई ना का मिशन नहीं कोई हिस्सा पा रहे ना नौ खंड इसमें सात दी इनको दंड बजाएगा संस्था मिशन सोहन मिशन किया

की जय सो हनुमान शेर सिंह विष्णु की जय सो हनुमान शेर सिंह विष्णु जय सो हनुमान शेर सिंह विष्णु 渴望的人。